खाना खाते समय आप अचानक क्यों खांसते हैं, इस वीडियो में हम जानने वाले। ये है ईसोफेगस और इसके नीचे स्टमक, इसमें जाकर के फूड आपका गिरता है। देखिए यहाँ पर हमारे पास ये ट्रेकिया है, ये विंड पाइप होती है जिसके थ्रू हम ऑक्सीजन हमारा सप्लाई होता है जब हम खाने को खाते हैं, और ये आपका ईसोफेगस के थ्रू होते हुए जाता है। नीचे आपका श्वास नली है जिसके थ्रू हम क्या लेते हैं, सांस लेते हैं। लेकिन जब आप तेजी से खाना खाते हैं, बहुत तेजी से, तो खाना ईसोफेगस से ना होते हुए कभी कभी है ना आपका विंड पाइप में चला जाता है, और जैसे ज्यादा तुरंत आप खांसते हैं।